झारखंड का डुस्का मतलब स्वाद का राजा। एकदम कुरकुरा, हल्का फुल्का और इतना लाजवाब कि एक बार मुंह में डला तो बस खाते ही जाओ। ना ज्यादा झंझट, ना ज्यादा मेहनत, बस बनाओ और गर्मा गर्म चटनी या फिर सब्जी में डुबाओ और मजे लेके खाओ। ऐसा स्वाद जो एक बार चख लिया तो रोज याद आएगा। बड़ा प्यारा मैं तो गया मारा आके यहाँ।